मीडिया पर्सन फॉर अटेंडिंग दिस इंटरेक्शन एट अ वेरी शॉर्ट नोटिस. दिस इज माई फर्स्ट विजिट टू जम्मू आफ्टर टेकिंग ओवर एज जनरल मैनेजर अबाउट अ मंथ बैक. एंड दिस वॉज प्राइमरली टू फेमिलराइज माई सेल्फ विद दिस नेशनल प्रोजेक्ट विच इज ऑफ ग्रेट इंपॉर्टेंस एंड इट इज मॉनिटर्ड एट द हाइएस्ट लेवल ऑफ द गवर्नमेंट. I have just had a meeting with the Chief Secretary of Jammu and Kashmir along with his officers, primarily to discuss the issues that are important for this project. And we have had a very, very productive meeting, and in all the items that we discussed, we have reached an understanding as to how to go forward. And I am sure that with the support and cooperation that we are receiving from the government of Jammu and Kashmir, we would be able to achieve the timelines that we have set out for ourselves. You have just seen a document, small documentary that has been prepared for the project, which listed out the various stages and the milestones that we have set for ourselves. See, the project was conceptualized in four, to be completed in four stages. The easier portions have been completed. The most difficult portion of Katra to Banihal remains to be completed. This is, length is 111 kilometers, and of which 97 kilometers is in tunnels. In keeping with the norms, about 65 kilometers of escape tunnels are also required to be made. So this is the most difficult section which we are working on, and we hope to complete it. We are planning to complete it by end of 2022. As far as the train services are concerned, the portions that have been completed so far are already in use for train services. The train services on Baramulla to Kazigund have been running for quite some time. In the south side also, up to Katra, the train connectivity has been provided long time back, and we have number of trains that are starting from Katra. So this is in brief about the project. The cost of the project is about 28,000 crores, and we have already incurred an expenditure in excess of 15,000 crores so far. We are trying to monitor the project on a monthly basis and are solving the issues that arise from time to time. There are two PSUs of the railways that are working on this project. One is Konkan Railway, whose CMD is also with us today. The other is IRCON. Both of them have been allocated portions, stretches on which they are working. The project is progressing at a pace at which we wanted it to progress. So things are working on schedule, and we will complete it as per the schedule that I have already stated. Now, if you can ask the question. Any questions related to the project or to the normal railway operation in. First electronic media. Let them ask question. Question कोई भी पूछ सकता है. पूछिए. Z News. देखिए, लॉकडाउन फेज में काम का नुकसान हुआ, इस बारे में तो कोई दो राय नहीं है. हम लोग कोशिश यही करते हैं कि जो काम पिछड़ गया है उसको हम पूरा कर सकें, समय से जितना पिकअप कर सकें. और जहां तक कॉस्ट एस्केलेशन है, ये वर्कआउट होगा. अभी रेडिली फिगर अवेलेबल नहीं है क्योंकि वो वर्कआउट नहीं हुई है, लेकिन हम कोशिश यही कर रहे हैं कि हमारा जो शेड्यूल है उसमें कम से कम उस पर प्रभाव पड़े, और हमने जो अपने लिए टाइमलाइन तय करी थी उसको अचीव कर सके. इसी दिशा में हम लोगों ने अभी जो मॉनिटरिंग है इसकी उच्च स्तर पे, मंथली मॉनिटरिंग यहाँ पे हर महीने हम लोग कर रहे हैं. पिछले महीने नवंबर में भी एक मीटिंग करी थी सरकार के साथ, इस महीने फिर मीटिंग करी है, और चेष्टा यही है कि हम लोग शेड्यूल को पूरी तरह अचीव कर सकें, उसमें उस पर प्रभाव जो है वो कम कर सकें. जी सर, बहुत ही कॉन्ट्रोवर्सी में भी हुआ था, दिक्कत आई, तो कब तक इसको करते हैं कि कंप्लीट होगा? अंजी खंड में जो ब्रिज बन रहा है, केबल ब्रिज
ये जीएम सर, इसमें जीएम सर आज जो है नेक्स्ट 48 आवर्स सारे के सारे प्रोजेक्ट को रिव्यू करेंगे और उसके बाद जो है इसका जायजा लिया जाएगा। इसका कंप्लीशन डेट जो है वो ऑलरेडी जो है वो आपने डॉक्यूमेंट्री में देखा क्या बताया गया है। ओवरऑल जो प्रोजेक्ट है उसपे जीएम सर आज और कल में इसका कंप्लीट इंस्पेक्शन करके जायजा लेंगे और उसके बाद आपको ये इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए। जम्मू रेलवे स्टेशन का सर पुनर्गठन होना है, पुनर्निर्माण किया जाना है, 188 करोड़ उसके लिए अप्रूव हुआ है, 1.5 साल से हम सुन भी रहे हैं काम शुरू नहीं हो रहा, दिक्कत क्या आ रही है 1.5 साल से? उसमें जम्मू का जो रीडेवलपमेंट है उसके लिए हमें वहाँ से गुड्स एक्टिविटीज़ को शिफ्ट आउट करना, बड़ी ब्राह्मण स्टेशन पर ले जाना है। अभी बड़ी ब्राह्मण पे गुड्स फैसिलिटीज़ शिफ्ट करने की दिशा में कार्य हो रहा है क्योंकि ये गुड्स की एक्टिविटी भी बहुत महत्वपूर्ण एक्टिविटी है। ये बाहर से जो सामान आता है उसके लिए अति महत्वपूर्ण उसका रोल है और वो शिफ्ट होने के बाद हम लोग उसको रीडेवलपमेंट के प्रोजेक्ट को काम करेंगे। जो रेलवे बोर्ड ने ऑलरेडी RLDA को असाइन कर दिया है और RLDA के से हमारा निरंतर संपर्क बना हुआ है। हम लोग अभी ड्राइंग्स वगैरह जो दूसरे कार्य होते हैं उसमें वो प्रारंभ करने वाले हैं और फिजिकल काम एक बार ये ड्राइंग और कॉन्ट्रैक्टिंग हो जाएगी उसके बाद प्रारंभ होगा। टेंटेटिव अभी RLDA से अभी हम लोगों की बातचीत चल रही है, डेट जो है आपको थोड़े समय बाद दे पाएंगे, लेकिन अभी उसमें RLDA को कार्य दिया जा चुका है और उसमें जब तक जब ये बड़ी ब्राह्मण का गुड्स शेड वर्किंग हो जाएगा तब हम स्थान से रिक्त कर पाएंगे और तभी इसमें कार्य प्रारंभ हो पाएगा। तो उसमें डेट आपको बता दी जाएगी लेकिन अभी उसमें प्रोग्रेस अभी उसमें प्रारंभ होने वाली है, कार्य शुरू होने वाला है। आशुतोष जी, रेलवे का जम्मू कश्मीर से पर्यटन का भी नाता है और खासकर अगर हम टूरिज्म जो रिलीजियस टूरिज्म है उसकी बात करें, काफी ज्यादा आपका वैष्णो देवी का यहाँ है। अब जबकि कोरोना काल लगभग समाप्त है, सारी एक्टिविटी शुरू हो गई है, होटल शुरू हो गए, एयरलाइन शुरू हो गया, सब शुरू हो गया है, लेकिन रेलवे जो है अपनी जो ट्रेन है रेगुलर वो कब तक शुरू करेगा जम्मू कश्मीर में, खासकर देखिए डिमांड को देखते हुए हम लोग ट्रेन बीच में पंजाब में जो 2 महीने तक ट्रेन नहीं चल रही थी तो सभी ट्रेन बंद हो गई थी, वो तो निर्णय जो है वो रेलवे का नहीं था लेकिन जो एजिटेशन के चलते ट्रेन का यातायात पूरी तरह बंद हो गया था, उसके बाद से हमने कई ट्रेन शुरू कर दी हैं और जैसे जैसे डिमांड हमें दिखाई दे रही है वैसे वैसे हम और ट्रेन शुरू कर रहे हैं। जैसे पिछले हफ्ते ही हम लोगों ने एक पूजा एक्सप्रेस है, कौन क्या नाम है पूजा एक्सप्रेस, हाँ एक पिछले हफ्ते ही शुरू करी है और अभी जैसे हमें डिमांड अगर दिखाई देगी तो हम लोग और ट्रेन ऐड करते रहेंगे। उसका पूरी तरह आकलन नहीं हुआ, अंदाज जो है रफ एस्टिमेट करीब 20,000 करोड़ के आसपास का है, 2,000 करोड़ के आसपास का अंदाज है, लेकिन पूरी तरह आकलन अभी साल के अंत में जब अकाउंट्स फाइनलाइज होंगे तब होगा। सीओ कंस्ट्रक्शन को माइक दे दीजिए जरा। वो रेलवे बोर्ड को सबमिट कर दिया गया, उसके बाद जैसा उनका उसके निर्देशानुसार आगे कार्रवाई हम लोग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उसमें फाइनल लोकेशन सर्वे चल रहा है उसका और एक बार वो फाइनल लोकेशन सर्वे हो जाएगा तो उसके बाद वो रेलवे बोर्ड को सबमिट कर दिया जाएगा, उसके बाद आगे कार्रवाई होगी। नेक्स्ट ANI प्लीज। सर सवाल मेरा ये है कि बुलेट ट्रेन की आवाज लगातार सुनते आए हैं पर क्या इस प्रोजेक्ट पर वंदे भारत जम्मू को तो सर्व कर रही है, अभी बीच में कुछ दिन पंजाब के बाद से पंजाब में जब रजिस्ट्रेशन होता उसके बाद से वो कुछ दिन के लिए बंद चल रही है, लेकिन वंदे भारत बुलेट ट्रेन नहीं है, वो सेमी हाई स्पीड ट्रेन की कैटेगरी में आती है और बुलेट ट्रेन कॉरिडोर आइडेंटिफाई एक ही हुआ है अभी तक,
वो अहमदाबाद से मुंबई के बीच का कॉरिडोर है और उस पे हाई स्पीड कॉरपोरेशन कार्य कर रहा है। सर, वंदे भारत जैसी, सवाल मेरा ये था कि वंदे भारत जैसी ट्रेन जो है इस प्रोजेक्ट पर भी हमें देखने को मिल सकती है, कश्मीर तक जा सकती है। अभी कश्मीर की कनेक्टिविटी हो जाएगी, उसमें डिमांड को देखते हुए ट्रेन किस प्रकार की चलानी है उस पर निर्णय लिया जाएगा। तो अभी कनेक्टिविटी हो जाने दें, उसमें उसके बाद फिर इस बात का भी निर्णय कर लिया जाएगा कि कौन सी ट्रेन चलेंगी। सर, जम्मू पुंछ जो रेल लाइन है उसको सर्वे हो चुका है लेकिन उस पर अभी तक कोई काम शुरू नहीं हो पाया, कब तक उम्मीद है? ये जब उसका लोकेशन सर्वे करके, सर्वे करने के बाद उसकी रिपोर्ट रेलवे बोर्ड को दे दी गई है और जब सैंक्शन और दूसरी अन्य कार्रवाई होने के बाद उस पर कार्रवाई काम शुरू होगा। थैंक यू।